कभी कभी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ताकत सबसे छोटी झोपड़ी पे ही मिल जाती है। ये कहानी है सावित्री नाम की औरत की। गांव के कोने में एक टूटी फूटी झोपड़ी थी। मिट्टी की फर्श पर चूल्हा जलता था और सुबह होने से पहले ही सावित्री उठ जाती थी। कंधे पर पानी का मटका, सिर पर लकड़ियों का गट्ठर और मन में बस एक ही सपना, मेरे बच्चे पढ़ लिख जाएं, कुछ बन जाए। वो खेतों में दिन भर काम करती, दूसरों के घर बर्तन मांजती, लेकिन जब भी कोई पूछता सावित्री तो कब तक यूं ही मेहनत करती रहेगी, वो मुस्कुरा देती और कहती, जब तक मेरे बच्चों के सपनों की मिट्टी ना सूख जाए। सावित्री की बड़ा बेटा रवि स्कूल जाता, छोटा बेटा मोहित तो उसकी गोदी में खेलता, लेकिन कई बार पैसे ना होने पर सावित्री अपने बच्चों को भरपेट खाना नहीं खिला पाती थी। कभी स्कूल की फीस भरने के लिए उसने अपनी शादी के पुराने कपड़े बेच देती थी, तो कभी खेतों से लौटकर चूल्हे की आग में अपनी आंसू सूख लेती। पर उसने कभी हार नहीं मानी। हर सुबह नए जोश से उठती, जैसे सूरज को चुनौती देती हो, देखना मेरे बच्चों की ज़िंदगी भी एक दिन ऐसे ही रोशनी से भर जाएगा। समय बीतता गया। रवि अपनी पढ़ाई पूरा करके शहर चला गया। गांव वालों ने ताने मारे, देखो बेटा शहर चला गया, अब माँ को कौन पूछेगा। लेकिन सावित्री हमेशा कहती, माँ का प्यार कर्ज नहीं होता जो कोई चुका दे, वो तो आशीर्वाद है जो लौट कर वापस आता है। सालों बाद एक दिन गांव में गाड़ियों की लंबी लाइन लगी। लोगों ने देखा वही रवि जो कभी फटी पुरानी कपड़ों पे स्कूल जाता था, आज वो महंगी सूट पहनकर गांव में आया है। उसने माँ के पैरों में झुककर कहा, माँ तुम्हारे हाथों की मिट्टी की खुशबू ही आज मेरी कामयाबी की नींव है। रवि अपने साथ डॉक्टरों की टीम लाया था गांव में एक मुफ्त के अस्पताल बनवाने के लिए। उसने स्कूल की मरम्मत करवाई और गांव के बच्चों के लिए किताब दान दी। सावित्री की आंखों में आंसू थे, लेकिन वो आंसू दर्द के नहीं बल्कि गर्व के थे। वो मुस्कुराई और आसमान की ओर देखा, भगवान तूने मेरी मिट्टी को सच में सोना बना दिया। कभी किसी की मेहनत को मत तोलो उसके कपड़ों से, कभी किसी की कीमत मत लगाओ उसके हालात से, क्योंकि जो औरत घर संभालती है वो भविष्य भी गढ़ती है, और जो मिट्टी में भी सपने बोती है वो एक दिन दुनिया को खुशबू दे जाती है। कहानी का सार ये है कि औरत सिर्फ एक रिश्ता नहीं, एक शक्ति है जो संघर्ष में भी मुस्कुराना जानती है और